नमस्ते, मैं डॉक्टर मुनीरा शाहपुरवाला एक पल्मोलॉजिस्ट हूँ। दिन भर आप ठीक रहते हैं और रात को लेटते ही खांसी शुरू होती है। रात में लेटते से ही बलगम या एसिड ऊपर आने की वजह से आपके गले में इरिटेशन हो सकता है। ये चीज़ें एलर्जी, एस्थमा या एसिड रिफ्लक्स के कारण मोस्ट कॉमनली होती है। तो आप नाइट कफ को इग्नोर ना करें और आज ही कंसल्ट करिए। थैंक यू।